नमस्कार दोस्तों, आप ही में से एक फार्मर हैं जो हमसे ये पूछते हैं कि सर मैं बकरी फार्म स्टार्ट करने वाला था, बट हमने जब अपने लोकल में घूमा देखा तो बहुत सारे फार्मर्स बकरी पालन स्टार्ट करके दिक्कत में फंस गए हैं। तो ऐसे हालात में हमें क्या करना चाहिए और ऐसा क्या हो रहा है जो ज़्यादातर बकरी पालक बकरी फार्मिंग स्टार्ट करके लॉस का सामना करना पड़ रहा है। तो चलिए बात को ज़्यादा नहीं बढ़ाते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हमने अपने पिछले वीडियोस में आपको बताया था कि बकरी पालन स्टार्टिंग में ही लोग या फिर फार्मर्स जो नए नए फार्मिंग में उतर रहे हैं वो सभी ट्रेडर्स से बकरियां खरीदते हैं, जो काफ़ी स्ट्रेस में बकरियां रहती हैं। आते ही वो बीमार पड़ने लगती है, वो हाइब्रिड नस्ल के पीछे भागते हैं, जबकि उन्हें अपने देसी नस्ल से ही फार्मिंग स्टार्ट करना चाहिए। और अगर आपको अपने नज़दीक में कहीं फार्मर नहीं मिलते हैं तो आप गांव देहात में घूम कर 15 दिन या 1 महीने के अंदर अपने फार्मिंग के लिए बकरियां ढूंढ लीजिए। साथ ही में आप 10 से 20 बकरियों से अपना फार्म स्टार्ट कीजिए और धीरज रखिए। बकरी फार्मिंग एक लॉन्ग टर्म बिजनेस प्लान है, तो आपको इसमें 2.5 से 3 साल देना ही होगा, तब जाकर आप इससे प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो स्टार्टिंग में अगर आप ज़्यादा कमाने का सपना रखते हैं तो आपको बकरी पालन नहीं स्टार्ट करना चाहिए, तब आपको भी लॉस का सामना करना पड़ेगा और साथ ही में आपका फार्म भी बंद हो जाएगा। और आप में अगर धीरज है तो आप बकरी पालन आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा से स्टार्ट कीजिए, करते करते सीखिए और सीखते हुए आगे बढ़िए। 3 साल का समय दीजिए, फिर आप देखिए कि बकरी पालन से आप कितना ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं।